आज एक दूध पीता हुआ हुआ बच्चा पैदा हुआ है, है मिस्र में बच्चों की विलादत पे पाबंदी है जिस घर में पता चलता है यहाँ बच्चे की विलादत हो रही है औरतें जासूसी करती हैं जल्लाद पहुंच के उस बच्चे का सर कलम कर देते हैं एक लाख चालीस हजार बच्चे जब किए गए यू दब बिहू अबना अकुम यू कत्तीलू अबना अकुम कत्ल करते हैं जबा करते हैं तुम्हारे बेटों को उठाओ सूरह कसस की आयत नंबर सात पढ़ो माँ के दिल में अल्लाह ने डाला घर घबरा रही है परेशान है अब ये लगते जगर दुनिया में आया है अभी इसका सर कलम हो जाएगा अभी जल्लाद आएंगे अभी जासूसी करने वाली औरतें बताएंगी फिरौन का आर्डर है कोई बच्चा जिंदा नहीं रहता इस माँ के दिल से जो आह उठी, उठी इसको जमीन पर कोई एक बंदा नहीं नजर आया अपनी सपोर्ट और मदद में, दुद में, दुद में। तनहा हूं हमने माँ के दिल में बात डाली दूध पिला इस बच्चे को फदा खिफ्त अलही जब तुम्हें डर लगे इसके मुतालिक घबराहट हो तो घबराना नहीं अलकी ही फिलियम इसे दरिया में डाल दो या अल्लाह एक छोटा सा दूध पीता हुआ बच्चा अगर तुम्हें इसकी परवरिश के बारे में इसकी जान की फिक्र और डर हो तो इसे दरिया में डाल दो मुझे बताओ आपकी समझ में ये बात आती है जिस बच्चे को तैरना नहीं आता जो आज पैदा हुआ है तैराकी नहीं आती उसे पानी में डालेंगे तो मरना यकीनी है या नहीं मगर जब हुक्म रब का होता है तो सारे यकीन छोड़ दिए जाते हैं वहां यकीन अल्लाह से जुड़ जाता है वहां हालात को नहीं देखा जाता वहां जमीनी हकायक बदल जाते हैं लेकिन उसके लिए इन नफीदा लेकिन अफसार जिंदा दिल चाहिए मुर्दा दिल नहीं इधर से भी काम होगा उधर से भी होगा उधर से भी होगा मेरे पास तो पैसे हैं मेरे पास तो बड़े बड़े डॉक्टरों से ताल्लुक हैं। अब जब सब कुछ खत्म हो गया अब बोले अल्लाह जी, कहते हो नहीं कहते सऊदी अरब में मुलाजमत कर रहे थे यूरोप में थे? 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 थे जवानी गुजारी पैसा कमाया बुढ़ापे में कमजोर हो गए औलाद अलग हो गई हालात बिगड़ गए बुजुर्गो के हाले अल्ला ही अल्लाह अल्ला अल्ला पहले कौन था सच कहते हो आप जो आपकी जबान से निकलता है।, है बिल्कुल ठीक कहते हो अल्लाह अब बेटों ने भी मुंह मोड़ लिया अब बीवी भी मसीते पे जोल के बेहो हर वक्त शोर कर दे अब तो बीवी भी तंग आ गई तो बच्चों ने भी शिकायत शुरू कर दी उस्ताद जी समझाए ना हमारे अब्बा जी को हर वक्त घर में बस गुस्से ही होते रहते हैं उस्ताद जी अब्बा जी को समझाएं तो बेचारे ने तो कहना है कि ओणते अल्लाह अल्ला। मैं कहता हूं ओण नहीं पहले से ही अल्लाह ही अल्लाह था आज भी अल्लाह ही अल्लाह है और कल भी अल्लाह ही अल्लाह रहेगा ना तुम रहोगे ना तुम्हारी ताकतें रहेंगी ना तुम्हारा माल रहेगा ना तुम्हारा ये नशा और रोब और दबदबा रहेगा माँ <Hospital> के दिल में डाला इसे नील की लहरों के हवाले कर दीजिए वाला ती घबराना नहीं वला तहजनी गम नहीं करना इन्ना रादुहु दो हम इसे वापस तुम्हारी तरफ लौटा के लाएंगे वज़ाइलुहु व मुरसलीन हम इसे पैगम्बर बनाएंगे एक अजीम माँ का जज्बा है ये उसी का दिन है जिस दिल ने ये बर्दाश्त किया और रब की वही के ऊपर उस मासूम बच्चे को एक संदूक में डाल के लहर लहरों के हवाले कर दी। फिर मुझे बताओ मेरे रब ने उस बच्चे को बचाया नहीं बचाया और उन्हीं के हाथों से बचाया नहीं जो जल्लाद कत्ल करने वाले थे वही सफारशी बन के गए कि इतना खूबसूरत बच्चा आज तक हमने नहीं, नहीं देखा बादशाह सलामत इसे कत्ल न कीजिए बहुत खूबसूरत है उसने कहा कि अगर मुझे लगता है कि खतरनाक है ये मेरी सल्तनत के खात्मे का सबब बनेगा अल्लाह ताला दिखाते हैं मौत के हाथों में गुजार कर उन्हीं औरतों ने उठाया उन्हीं जल्लादों ने सिफारिश की और वही कत्ल का हुक्म देने वाला फिर मुरब्बी बना चले हम खर्चा देंगे मूसा की माँ के हवाले किया इस बच्चे को तुमने खाना भी देना है पिलाना है दूध खर्चा हम देंगे बाप नहीं था एक बेवा खातून के घर का निज़ाम भी अल्लाह ने चला दिया सिर्फ किस पर के जो हुक्म हमने दिया उसे करो फिर आगे देखो